ये जी हमारे पास मौजूद है नोवा के ओरिजिनल हेयर ड्रायर। ठीक है, ये हेयर ड्रायर 1000 वाट के जो है वो फोल्डेबल हेयर ड्रायर हैं। ठीक है, ये निकाल के आपको दिखा रहे हैं। ये देखें, ये निकाल के आपको चेक करवा रहे हैं। ये इस तरह से इस क्वालिटी में जो है वो हमारे पास मौजूद हैं। डुअल ऑप्शन है इसके अंदर। ये देखें, ये ऑफ हो गया है, ये सिंगल स्टेप और ये डबल स्टेप। ये 1000 वाट है और ये अच्छी क्वालिटी है। ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 950 में। 950 रुपये में आपको मिल जाएगा। चेक वारंटी होगी, घर जाने के बाद भी आप इसको जो है वो चेक करें। अगर ये नहीं चलता तो आप इसको रिटर्न कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ चलने की जो है वो चेक वारंटी होगी।